आज हम बेबी फ्रॉक को या कोई भी बेबी कपड़ों को डेकोरेट करने के लिए वो बनाएंगे। इसके लिए हमने कपड़ा लिया है 9 इंच की। और ये 6 इंच की। इसको इस तरह फोल्ड करना है। यहाँ से इसकी सिलाई ऐसे करना है, इतना छोड़ देंगे इसको पलटने के लिए। इसकी सिलाई मशीन से भी आप कर सकते हैं, लेकिन हम हाथ से सिलकर दिखाएंगे, इसलिए कि सबके पास मशीन नहीं होती है। सबके पास मशीन नहीं होती है, इसलिए हाथ से ही सिलकर हम दिखाते हैं किस तरह हाथ से इतनी आसानी से बना लेंगे। देखिए छोटी छोटी सिलाई करना है। मशीन से थोड़ा जल्दी हो जाता है। ये यहाँ आ गए कोने पे, यहाँ इसको अच्छी तरह से सिल देंगे ताकि ये इधर की सिलाई इधर ना जाए। ये जॉइंट वाली जगह है। ये सिलाई जितना छोटा सिलेंगे वो मशीन जैसे ही दिखेगा। यहाँ भी जॉइंट है, इसलिए यहाँ अच्छी तरह से इसको फिक्स कर देंगे। इस तरह से गांठ लगा देंगे। ये यहाँ से इधर का नहीं खिसकेगा, यहाँ से इधर का नहीं खिसकेगा। अब यहाँ तक सिल लेते हैं। इसको पलटने के लिए यहाँ छोड़ना है। इतना हम छोड़ देंगे। अब इसको हम धागा इसी में छोड़ दे रहे हैं और इसको पलट लेते हैं। इस तरह किसी चीज़ की भी मदद से कोने को अच्छी तरह से निकाल लें।
ये हाथ की सिलाई किए हैं इसलिए हम नहीं कट करके दिखाए हैं, वैसे कट करके भी दिखा देते हैं। ये कोने पे इस तरह कट कर देना है थोड़ी सी, इससे कोना बैठता है। मशीन की सिलाई में ज़रूरी है करना, हाथ की सिलाई में कोई ज़रूरी नहीं होता है। ये धागा हम इसी में छोड़े थे, इसको इस तरह अंदर से ऊपर निकाल लेंगे। इसके यहाँ सिलाई कर लेंगे। ये ज़रूर नाप लेना है कि ये इतना है ना, दोनों साइड बराबर हो। इसको आयरन करके इसकी बैठा देंगे सिलाई, इससे बैठ जाता है। आयरन करने से सिलाई बैठ जाता है। इसकी सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के लिए हम यहाँ से लगाएंगे, इस धागे को अंदर से ही यहाँ निकाल लेंगे। ये छोटी छोटी सिलाई करके इसको इस तरह सिल लें, पूरी इसकी गोलाई सिल दें। ये जहाँ जॉइंट वाली कोना आएगा वहाँ थोड़ा सा इसको 2 बार ऐसे कर दें, फिर यहाँ से इस तरह घुमा लें। इससे इधर की धागा नहीं खींचेगी। ये पूरी सिलाई ऐसे कर लेना है। ये भी सिलना है, इधर सिलाई नहीं हुआ है लेकिन इसको भी सिलना है। बीच में धागा ख़त्म होगा तो इसको यहाँ 2 बार इस तरह करके, इस तरह इसमें 2 बार ऐसे कर दिए और इसको अंदर धागा करके कुछ दूरी पे ऐसे काट देना है। हम गांठ नहीं लगाएंगे इसलिए कि ऊपर दिखेगा। यहाँ से हम छोड़े हैं धागा सिलाई, हम यहाँ से इसको घुसाएंगे अंदर ही से लेकर यहाँ हम सिलाई किए थे, इससे पहले इसको निकालेंगे।
इसको दबा लेंगे ताकि निकले ना। और यहाँ एक बार इस तरह कर देंगे ताकि यह धागा यहाँ फंस जाए, फिर निकलेगा नहीं। एक बार कर दिए इस तरह सिलाई। अब दोबारा हम इसको ऐसे करके सिलते जाएंगे। इससे ऊपर फिनिशिंग आती है, हाथ की सिलाई भी नहीं पता चलेगा। ये देखिए कहीं गांठ नहीं है। अब इसकी पूरी सिलाई हम करके दिखाते हैं। इसको 2-3 बार यहाँ सिलाई कर दिए। इस धागे को अंदर घुसाकर काट लेना है, अंदर शिफ्ट कर देना है, दोनों साइड से अंदर रह दिखे ना। और इसको इस तरह से बीच का निशान लगाना है। ये हमारा बीच का हो गया। दूरी दूरी पे सिलेंगे, इतने इतनी दूरी पे। इसको यहाँ पे इस तरह से लपेट देना है धागे को। अब इसको यहाँ हम प्लेन लगाएंगे। ये हम 1.5 इंच का चौड़ाई लिए हैं, लंबाई 3 इंच लिए हैं। इसकी सिलाई करेंगे। इसकी सिलाई हम इस तरह भी कर सकते हैं, ऐसे इस पर सिलाई चला देंगे, या तो इसको सिल करके पलट भी सकते हैं। इसको हम पलटने वाला बना रहे हैं। इसको पलट लेते हैं।
पलटने के लिए हम पिन का भी मदद या किसी चीज़ की भी मदद से पलट सकते हैं, या हम इस सुई से भी पलट सकते हैं। पलटने के लिए हमें यहाँ 2 टाँका लगाना होगा। इसके बाद इसमें इस तरह उल्टा करके अभी धीरे धीरे इसको निकाल लें पीछे साइड। दोनों साइड से इस तरह खींचते हुए निकालना है। मुलायम कपड़ा रहेगा तो आसानी से निकल जाएगा, टाइट कपड़े में थोड़ी दिक्कत होगी। इसको कट कर लेते हैं। अब इसको ये सिलाई बीच में करना है, पीछे साइड। बीच में आ गई सिलाई, इधर ठीक है, सीधा है। इसको आयरन कर लें। अब ये इसमें लगेगा, यहाँ इस तरह इसको रखना है। इसकी यहाँ सिलाई करेंगे, थोड़ी सी ऐसे मोड़कर यहाँ टाँका लग जाएगा तो ये खुलेगा नहीं। ये जो नीचे से आया है कपड़ा, जो ये लगाए हैं नीचे से है, इसको भी टाँका लगाना है, नहीं तो ये निकल जाएगा। यहाँ इसकी गांठ लगा लें, धागे को अंदर शिफ्ट कर दें। आप कोई भी यहाँ बटन लगा सकते हैं, जैसे इस तरह ये लगा दिए, या छोटा लगाना है तो ये लगा लिए। आप कुछ भी इस पे लगा सकते हैं, चाहे तो हम यहाँ मोती भी लगा सकते हैं।
मोती हमें एक साथ ही लगाना पड़ेगा। इस तरह दोनों साइड लग जाएगा। ये बच्चों के किसी कपड़े में लग सकता है, जैसे फ्रॉक या कोई और भी बेबी कपड़ा बनाए उसमें भी लग सकता है। हेयर पिन में या हेयर बैंड में कहीं लगाएंगे तो ये खूबसूरत लगेगा। इसको आप बिना डेकोरेट किए भी डाल सकते हैं, सिंपल। और ये चाहे तो लगाएं या ना लगाएं। यहाँ बटन भी लगा सकते हैं या सादा भी लगा सकते हैं।